एक से मेरा क्या होगा, एक के बाद एक फेंकते रहो। चड्डा अंकल। ला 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 ला। अंकल एक मिनट, आप हमारे फुर्सतगंज के सबसे इम्पोर्टेंट इंसान हैं। क्या आप मुझे अपना ऑटोग्राफ देंगे? मेरे ऑटोग्राफ? हाँ, क्यों नहीं। किस पे दूं ऑटोग्राफ? मेरी कार? कौन ले जा रहा है? बुलबुल, अब यहाँ से 9-2-11 होने में ही भलाई है। वीर, पता है कॉलोनी में अजीब सी चोरियां हो रही हैं। घर के दरवाजे अंदर से बंद ही रहते हैं, फिर भी कोई चोरी करके भाग जाता है। हाँ? इसका मतलब ये है कि चोर इतना छोटा है जिसे दरवाजा खोल के अंदर बाहर जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। इतना छोटा चोर कौन हो सकता है? कहिए, कुछ काम था क्या? दादाजी, कल रात हमारे घर में भी चोरी हो गई। सब दरवाजे अंदर से बंद थे। पता नहीं चोर कैसे आया और कैसे बाहर गया। वीर, देखो कितना सुंदर तोता है। मिठू मिठू, हाउ आर यू? फाइन, थैंक यू। अरे, ये तुम्हारे पास कैसे आ गया? कल रात तो ये मेरे घर में था, मुझे छत पे मिला था, मैं अपने साथ ले आई थी। सुबह सुबह ये पता नहीं कहाँ गायब हो गया। आंटी पता करिए, जिस जिस घर में चोरी हुई है वहाँ उस रात ये तोता भी था क्या? वीर, एक तोता चोरी कैसे कर सकता है? हाँ वीर, 2-3 लोगों को तो मैं जानती हूँ जिनके यहाँ चोरी हुई। वहाँ उस रात ये तोता भी था और सुबह सुबह गायब हो गया। लेकिन एक तोता कैसे चोरी कर सकता है? इमली, तुम इसे घर ले जाओ, लेकिन रात में नजर रखना। अगर ये कुछ गड़बड़ करे तो मुझे फौरन खबर कर देना, ठीक है?